today we read the types of chemical reaction, in which first type of reaction is combination reaction, means संयोजन अभिक्रिया और योगशील अभिक्रिया. A reaction in which two or more substances combine to form a new substance is called combination reaction. Here substance means element or compound. Suppose that A and B are two substances react together to form a compound C. In this reaction, A and B are reactants and C is product. The product is single. Means वैसी रासायनिक अभिक्रिया जिसमें दो या दो से ज़्यादा सबस्टांस रिएक्शन करके एक सिंगल सबस्टांस बनाता है, तो वैसे रिएक्शन को कम्बिनेशन रिएक्शन कहते हैं. फॉर एग्जाम्पल, वेन वाटर इज एडेड इन टू लाइम, फार्मूला ऑफ लाइम इज CaO टू फॉर्म कैल्शियम हाइड्रोक्साइड एंड हीट. CaO is also called quick lime. This is quick lime and this is slaked lime. When water is added into quick lime, then we obtain slaked lime or lime water with heat. Since heat is released in this reaction, so it is also an exothermic reaction. And in this reaction, calcium oxide and H2O are two reactants, but here we obtained a single compound CaOH2, calcium hydroxide. This is combination reaction. Other examples of combination reactions are H2 plus O2, 2H2O. This is also a combination reaction. In this reaction, hydrogen reacts with oxygen to form water. In this reaction, we obtained only a single compound water and with two reactants, so it is also a combination reaction. Other examples are hydrogen plus chlorine reacts together to form hydrogen chloride gas. This is also a combination reaction. Now second reaction is decomposition reaction. It is the converse of combination reaction or opposite of combination reaction. Decomposition means विघटन, और विघटन करने के लिए, कंपाउंड को तोड़ने के लिए हीट एनर्जी की जरूरत पड़ती है, एनर्जी की आवश्यकता पड़ती है. द कन्वर्सन ऑफ ए सिंगल कंपाउंड इंटू टू और मोर सिंपलर सबस्टांसेस इज कॉल्ड डिकम्पोजिशन रिएक्शन. सपोज दैट ए बी इज ए कंपाउंड, ऑन हीटिंग इट डिकम्पोजेज इंटू ए एंड बी टू सिंपलर सबस्टांसेस. इन दिस रिएक्शन ए सिंगल कंपाउंड डिकम्पोजेज इंटू टू सिंपलर सबस्टांसेस, सो इट इज अ डिकम्पोजिशन रिएक्शन. हीट एनर्जी के आधार पर डिकम्पोजिशन रिएक्शन को फर्दर तीन कैटेगरी में डिवाइड करते हैं. उससे पहले एक एग्जांपल देखते हैं. CaCO3 हीट सिंबल ऑफ इट, इस ट्रायंगल से हम लोग हीट को रिप्रेजेंट करते हैं. CaO प्लस CO2, व्हेन कैल्शियम कार्बोनेट इज हीटेड वी ऑब्टेंड कैल्शियम ऑक्साइड एंड कार्बन डाइऑक्साइड गैस. This is decomposition reaction. One compound or molecule decomposes into two simpler substances by heating with the help of energy, so it is a decomposition reaction. Decomposition reaction को हम लोग three category में divide करते हैं. First is thermal decomposition. Thermal decomposition reaction, ये इसका कारण हीट है, caused by heat. When we heat any substance, then
substance is decomposes into two or more simpler substances, so it is called thermal decomposition. The previous equation is thermal decomposition reaction. This reaction is thermal decomposition reaction because heat is used in this reaction directly. And when potassium carbonate is heated, we obtained potassium nitrite and oxygen gas. This is also a decomposition reaction. And decomposition में भी thermal decomposition reaction होगा ये. Next example देखते हैं. Suppose that we take lead nitrate PbNO3 whole 2 in this test tube and heated it. We obtained on heating lead oxide, nitrogen dioxide and oxygen gas. This is also a decomposition reaction. When we heat lead nitrate directly taken in a test tube, we obtained lead oxide NO2 and O2. That means lead nitrate decomposes into lead oxide NO2 and O2. This is also a thermal decomposition reaction. Other type is electric decomposition reaction. Second type is electric decomposition reaction. Electric decomposition, that means heat energy is provided by electric current. Suppose that when electric current is flow through water, it decomposes into hydrogen gas and oxygen gas. This is decomposition reaction, electrical decomposition reaction, because electric current is used in this reaction for energy purpose. Next is photochemical decomposition reaction, or photo. Third reaction is photo decomposition reaction. Photo decomposition, at first you know photo means light, sunlight. Sunlight is also called photo, means the chemical reaction which is caused by sunlight, that is called photo decomposition reaction. For example, when silver chloride is heated, we obtained metallic silver and chlorine gas. This is a photochemical decomposition reaction. And in decomposition reaction, heat energy is required in the form of heat is given in the form of sunlight, electric current. Then these all reactions are endothermic reaction. Endothermic reaction means the reaction in which heat energy is required is called endothermic reaction, and the reaction in which heat energy is evolved or emitted is called exothermic reaction. Now third is displacement reaction. Displacement means विस्थापन अभिक्रिया, और इसे हम लोग सिंगल डिस्प्लेसमेंट के नाम से भी जानते हैं. डिस्प्लेसमेंट विस्थापन, एक जो ज़्यादा रिएक्टिव मेटल्स होते हैं वो लेस रिएक्टिव मेटल्स को उसके सॉल्यूशन से डिस्प्लेस कर देते हैं. दैट मीन्स ए डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन इज वन इन विच वन आइटम और ए ग्रुप ऑफ आइटम्स ऑफ ए कंपाउंड इज रिप्लेस्ड बाई अनदर आइटम और ग्रुप ऑफ आइटम्स. इट इज जनरल फॉर्म ऑफ डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन. इन दिस रिएक्शन ए इज मेटल एंड बीसी इज सॉल्ट इन द फॉर्म ऑफ एक्वस सॉल्यूशन. इन दिस रिएक्शन बी इज लेस रिएक्टिव देन ए. इन दिस कंडीशन ए रिप्लेस्ड बी इज रिप्लेस्ड बाई ए एंड फॉर्म ए सी एंड बी इज
सेपरेटेड एट एज मेटल। इस रिएक्शन में ए मेटल है और बी सी जो है वो साल्ट है, एक्वस फॉर्म में जलीय घोल है, जल वाटर में बना हुआ सॉल्यूशन है। ए बी से ज़्यादा रिएक्टिव है और इस कंडीशन में ए जो है बी को रिप्लेस कर देगा और इस कंडीशन में बनेगा ए सी, जो ये भी एक्वस फॉर्म में ही रहेगा और बी मेटल सॉलिड के रूप में सेपरेट हो जाएगा। यानी हाईली रिएक्टिव मेटल जो है वो लेस रिएक्टिव मेटल को डिसप्लेस कर देगा। फॉर एग्ज़ाम्पल कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन में अगर हम लोग जिंक ग्रैनुअल्स डालते हैं, जिंक मेटल डालते हैं, तो जिंक सल्फेट और कॉपर सॉलिड मेटल के रूप में सेपरेट होता है। इस रिएक्शन में जिंक जो है कॉपर से ज़्यादा रिएक्टिव है, ये भी पता चल रहा है। इसमें क्वेश्चन बनता है कि व्हाट हैपेंस व्हेन जिंक ग्रैनुअल्स इज एडेड इन द ब्लू सॉल्यूशन ऑफ कॉपर सल्फेट और सिंपली कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन। तो कॉपर सल्फेट को हम लोग प्रीवियस वीडियो में पढ़े थे, इसे ब्लू विट्रियोल भी कहते हैं, जो ब्लू कलर का होता है और इसका जो सॉल्यूशन बनता है ये भी ब्लू ही होता है। और जैसे ही इसमें जिंक मेटल को ऐड करते हैं तो जिंक सल्फेट बनता है। जिंक सल्फेट जिसको वाइट विट्रियोल के नाम से जानते हैं, वाइट विट्रियोल जिंक सल्फेट को कहते हैं और इसका जो सॉल्यूशन होता है वो कलरलेस होता है। तो कॉपर सल्फेट में जिंक मेटल डालते हैं तो उसका ब्लू सॉल्यूशन डिसअपियर हो जाता है ड्यू टू फॉर्मेशन ऑफ जिंक सल्फेट। व्हाट हैपेंस बेंस में भी ये क्वेश्चन बनता है, एग्जाम में आता है कि क्या होता है जब कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन में जिंक ग्रैनुअल्स डालते हैं तो जिंक सल्फेट का कलरलेस सॉल्यूशन बनता है ड्यू टू फॉर्मेशन ऑफ जिंक सल्फेट, द कलर ऑफ सॉल्यूशन इज कलरलेस। और यही सेम रिएक्शन आयरन मेटल के साथ भी आता है। व्हाट हैपेंस व्हेन कॉपर ए आयरन मेटल इज एडेड इनटू द कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन, बी ऑब्टेंड फेरस सल्फेट एंड कॉपर मेटल। कॉपर सल्फेट तो ब्लू कलर का होगा और फेरस सल्फेट ग्रीन होता है, लाइट ग्रीन होता है। इसको हम लोग ग्रीन विट्रियोल के नाम से भी जानते हैं, ग्रीन विट्रियोल। तो इस तरह से हम लोगों ने थ्री विट्रियोल्स के बारे में पढ़ा है, एक ब्लू विट्रियोल जो कॉपर सल्फेट होता है, ग्रीन विट्रियोल फेरस सल्फेट हो गया और वाइट विट्रियोल के रूप में जिंक सल्फेट को हम लोगों ने देखा। और कॉपर जो है वो आयरन से कम रिएक्टिव है तो आयरन कॉपर सल्फेट से कॉपर को डिस्प्लेस करके खुद रिएक्शन में चला जाएगा। और इस तरह से ये सिंगल डिस्प्लेसमेंट हो रहा है यहाँ, क्योंकि आयरन जो है कॉपर का स्थान ले रहा है तो ये रिएक्शन सिंगल डिस्प्लेसमेंट है और इसे हम लोग सिंपली डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट रिएक्शन देखते हैं, डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन में दो सबस्टांस और रेडिकल्स और कंपाउंड अपना स्थान कॉरस्पॉन्डिंग आयंस और सबस्टांस जो होते हैं वो अपना स्थान चेंज करते हैं। मीन्स इन डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन टू रिएक्टिंग कंपाउंड्स एक्सचेंज दियर कॉरस्पॉन्डिंग आयंस एंड फॉर्म टू न्यू कंपाउंड्स। यहाँ पर ए बी और सी डी दो कंपाउंड हैं, एक कंपाउंड ए बी है और एक कंपाउंड सी डी, ये दोनों साल्ट हैं, ये भी साल्ट है, ये भी साल्ट है, ये एसिड भी हो सकते हैं, बेस भी हो सकते हैं। तो अभी समझने के लिए हम लोग इसके साल्ट लिए थे, इसे ऐसे आयंस के रूप में इसे देखते हैं। तो ये पॉजिटिव आयन है, ये कैटायन है, ये कैटायन है और ये एनायन है। मीन्स ये बेसिक रेडिकल है और ये एसिडिक रेडिकल है। उसी तरह से ये पॉजिटिव है और ये निगेटिव है। तो यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं कि बी और डी जो निगेटिव है ये अपना पोजीशन एक्सचेंज कर रहे हैं, ए जो है डी के साथ मिलकर के ए डी बनाया है और बी सी के साथ मिलकर के सी बी बनाया है। हम लोग फार्मूला में लिखते हैं एन ए सी एल के सी एल या फिर एस सी एल, जो भी लिखते हैं उसमें जो पहले लिखते हैं वो पॉजिटिव और बाद में निगेटिव आयन का यूज करते हैं, एन आयन का यूज करते हैं। उसी तरह से पॉजिटिव को पहले रखे हैं और निगेटिव को बाद में रखे हैं। तो इन दिस रिएक्शन ये जो ए डी बन रहा है ये सॉलिड भी हो सकता है, एक्वस भी हो सकता है। ज़्यादातर केसों में ये सॉलिड ही होता है और ये एक्वस होता है और ये दोनों साल्ट होंगे। प्रोडक्ट में दोनों साल्ट ही लगभग होते हैं और किसी किसी में बेस और एसिड देखने को भी
मिलते हैं। एग्जाम्पल से समझते हैं इसे। सिल्वर नाइट्रेट, ये एग्ज़ाम में भी आता है क्वेश्चन कि व्हाट हैपेंस व्हेन एक्वस सॉल्यूशन ऑफ सिल्वर नाइट्रेट इज एडेड टू द एक्वस सॉल्यूशन ऑफ सोडियम क्लोराइड। और एक तरह से और भी क्वेश्चन एग्ज़ाम में आता है, कंप्लीट द फॉलोइंग रिएक्शन, इस तरह से क्वेश्चन दिया हुआ रहेगा, इसको कंप्लीट करने के लिए वन मार्क्स में आता है। तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि ये सिल्वर नाइट्रेट, ये भी साल्ट है, ये भी साल्ट है, दोनों साल्ट है, तो इस कंडीशन में डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन होगा। और यहाँ पर ए जी को फिक्स रखना है, सिर्फ ए जी को सी एल के साथ ले जाना है, ए जी सी एल ये सॉलिड बनेगा और एनओ थ्री ये एक्वस होगा। तो इस रिएक्शन में हम लोग देख रहे हैं कि सिल्वर क्लोराइड जो है वो सॉलिड फॉर्म में बनता है। एग्ज़ाम में क्वेश्चन आता है कि व्हाट हैपेंस व्हेन सिल्वर नाइट्रेट इज रिएक्ट्स विद सोडियम क्लोराइड सॉल्यूशन। तो यहाँ हम लोग लिखे हैं कि इन दिस रिएक्शन व्हाइट प्रेसिपिटेट, ये जो बन रहा है ये व्हाइट प्रेसिपिटेट है, और यही इसकी खासियत है डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन का, कि सिल्वर नाइट्रेट को सोडियम क्लोराइड सॉल्यूशन के साथ मिक्स करेंगे एक्वस सॉल्यूशन को, तो सिल्वर क्लोराइड का व्हाइट प्रेसिपिटेट बनेगा साथ में सोडियम नाइट्रेट का एक्वस सॉल्यूशन। ये सॉल्यूशन में व्हाइट प्रेसिपिटेट, इसको कार्डी व्हाइट प्रेसिपिटेट भी बोलते हैं, ठीक है। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं डबल डिस्प्लेसमेंट से, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट एग्जांपल है। जितने भी ये भी रिएक्शन पढ़े हैं उन सब में ये रिएक्शन ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है डबल डिस्प्लेसमेंट का। बी ए सी एल टू एक्वस सॉल्यूशन इसका लेंगे, और इसे सोडियम सल्फेट एक्वस सॉल्यूशन में मिलाएंगे तो बनेगा ये बेरियम सल्फेट का व्हाइट प्रेसिपिटेट देगा और सोडियम क्लोराइड का एक्वस सॉल्यूशन, ये भी व्हाइट प्रेसिपिटेट है प्रेसिपिटेट। तो यहाँ पर हम लोग ये ध्यान रखेंगे फार्मूला वगैरह को, एग्ज़ाम में आता है ये सब क्वेश्चन। तो जितने भी रिएक्शन आ रहे हैं उसमें जो भी फार्मूला यूज हो रहा है, कम से कम इतना फार्मूला तो ज़रूर याद होना चाहिए। ऐसे नाइन्थ क्लास में हम लोग फार्मूला पढ़े हैं, बहुत अच्छी तरह से आप लोग पढ़े हैं तो याद भी होगा। और इन रिएक्शंस में जितने भी फार्मूला आ रहे हैं उसको तो एकदम याद ही रखना है, एकदम 100% याद रखना है। नेक्स्ट एग्जांपल हम लोग देखते हैं न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन, किसे कहते हैं ये सबको तो पता ही है, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन पता है, एसिड और बेस के बीच जो रिएक्शन होता है, रिएक्शन बिटवीन एसिड एंड बेस टू फॉर्म साल्ट प्लस वाटर, यही रिएक्शन न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन है। और ये जो रिएक्शन है ये भी डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन में ही आता है। तो न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन इज अ टाइप ऑफ डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। एग्जांपल सोडियम हाइड्रोक्साइड प्लस हाइड्रोक्लोरिक एसिड, ये दोनों एक्वस फॉर्म में रहेंगे तो बनेगा NaCl प्लस H2O। यहाँ भी देख रहे हैं ये अपना पोजीशन चेंज किया है, ये डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन में आते हैं। न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन कोई भी होगा डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन में आएगा, यानी एसिड और बेस के बीच होने वाला रिएक्शन डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन होगा। दो साल्ट सॉल्यूशन के बीच होने वाला रिएक्शन जो है वो भी डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन ही होगा। तो इस तरह से आज हम लोगों ने देख लिया डिकम्पोजिशन रिएक्शन, कम्बिनेशन रिएक्शन, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन एंड डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। एक जो इम्पॉर्टेंट टाइप ऑफ केमिकल रिएक्शन जो बच गया है, रेडॉक्स रिएक्शन जो फिफ्थ टाइप होगा इसका, उसे हम लोग स्पेशल नेक्स्ट क्लास में देखेंगे। उससे भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलता है और थोड़ा लंबा टॉपिक है, इसलिए उसको नेक्स्ट वीडियो में बनाएंगे। आप लोग इसे नोट कर लेंगे, फेयर कॉपी भी बना लेंगे।